मशीनिंग कंप्लीट तब होती है जब एक्यूरेसी वेरीफाई हो जाए, नॉट जस्ट मैन्युफैक्चरिंग। ये है CMM कोऑर्डिनेट मेजरिंग मशीन, एक हाई प्रिसीजन इंस्पेक्शन सिस्टम जो पार्ट की जियोमेट्री और डायमेंशंस चेक करता है। इसका प्रोब पार्ट के सरफेस पॉइंट्स को टच करता है और हर पॉइंट का डेटा XYZ कोऑर्डिनेट्स में रिकॉर्ड होता है। ये डेटा रियल टाइम कंप्यूटर स्क्रीन पर डिस्प्ले होता है। फिर इस डेटा को CAD मॉडल के साथ कंपेयर किया जाता है। जहां डेविएशन होता है वही एरर डिटेक्ट होता है, और माइक्रोन लेवल एक्यूरेसी के साथ। ये था CMM का एक्चुअल रोल। ये पहले पता था या आज नया सीखा? कमेंट करके बताओ। ऐसे और प्रैक्टिकल नॉलेज के लिए फॉलो करें टूल रूम टॉक्स को।